ग्रैंडिडर्स बाओबाब अपने आप में एक अनोखा पेड़ है। इसे नाम मिला है फ्रेंच बॉटनिस्ट अल्फ्रेड ग्रैंडिडर के नाम पर, वो भी 19वीं सेंचुरी में। वैसे ये बात तो बिल्कुल भी नहीं है कि फ्रेंच बॉटनिस्ट की वजह से ही इस पेड़ के बारे में लोगों को मालूम हुआ, बल्कि हजारों सालों से ये पेड़ मेडागास्कर के जंगलों में पलते आए हैं। बाकी नाम वगैरह तो सब वेस्ट वालों की चाल है। ये पेड़ मेडागास्कर के अलावा और कहीं नहीं मिलता। देखने में ये पेड़ बॉटल जैसा है, स्टेम काफी बड़ा और ऊंचा और ऊपर पत्तियां। स्टेम बड़ा होने की वजह से ये अपने अंदर बहुत पानी स्टोर कर लेता है। वैसे इसके फल काफी टेस्टी होते हैं। इसके अलावा इस पेड़ के कई मेडिसिनल यूज भी है। कहा जाए तो मेडागास्कर की इकोसिस्टम इन पर ही निर्भर है।